यानी धारा जो चल रहा था। अरे हर नहीं कर रहा था, मैं रूम में घुस रहा था, पानी पकड़ा। नहीं, नदिया बहुत आवाज कर रहा था। नदिया थोड़ा मोड़ा आवाज कर रहा था, जैसे डेम्मा करता उसलिए कर रहा था। अभी तो नहीं कर रहा है। धारा कम ना हो गया, वो धारा तेज से टकरा को डर में वो वाला पानी है। अभी पता है अचानक छोड़ा है पानी की एकदम। साढ़े 8 9:30 9:30